है कौन आप? मैं? हाँ, रेडियो 96.7 मुन्ना एफएम। रेडियो हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। डम डम। अच्छा, बट एक मिनट, हाँ। आप रेडियो है, आप मुन्ना एफएम है। Yes. क्या इल्जाम लगाना चाहते हैं आप संजय सर पे? या आप कौन? अरे मैं वरुण शर्मा। अच्छा, आप वो हैं जिनको मैं नहीं पहचानता। आपके लिए एक बात कहना चाहता हूँ। क्या? अरे अगर कुत्ता पागल हो जाए तो उसको गोली मार देनी। सॉरी, ये आपको नहीं बोले, चैनल चेंज हो गया था।